सबसे पहले गूगल पर आ जाना है और दोस्तों यहाँ पर आपको टाइप करना है यूपी पुलिस टाइपिंग और दोस्तों आप एंटर कीजिए। अब देखिए दोस्तों आपको तीसरा लिखा हुआ है यूपी पुलिस, यहाँ पर इसको क्लिक कीजिए। अब देखिए दोस्तों ये आपके जो सामने वेबसाइट है ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है, आप देख सकते हैं। और दोस्तों जो आपको उसमें 5th नंबर पर लिखा हुआ है हिंदी टाइपिंग डेमो और इंग्लिश टाइपिंग डेमो 6th नंबर पर है। तो मैं आपको पहले हिंदी और फिर इंग्लिश डेमो दिखाऊंगा इसमें। तो दोस्तों आपको सबसे पहले हिंदी टाइपिंग डेमो पर क्लिक करना है। अब दोस्तों थोड़ा सा आपको वेट करना होगा। ये देखिए दोस्तों आपके सामने पेज ओपन हो चुका है। अब दोस्तों इसमें आपको सिंग इन लॉगिन नहीं करना है, आप सीधा सिंग इन पर क्लिक कर सकते हैं। तो मैं इसमें सीधा लॉगिन नहीं करूँगा, आपको सिंग इन करूँगा। तो आप सिंग इन पर क्लिक करना। अब आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों आप इसमें यहाँ पर रीड कर सकते हैं जो उसके निर्देश है, हिंदी टाइपिंग निर्देश। हिंदी टंगना परीक्षा में कुल अवधि 15 मिनट होगी। जो आपका एग्ज़ाम होने वाला है वो 15 मिनट का होगा। और दोस्तों जिसमें आपको परीक्षा के लिए आपको लगभग 500 वर्ड यानी कि आपको दिए जाएंगे लिखने के लिए। और दोस्तों इसमें आपको ऊपर लिखे हुए आएंगे, आपको नीचे टाइप करना होगा। और दोस्तों जिसमें आपको कुल वर्ड राइट वर्ड लिखने हैं 375 वर्ड आपको राइट करने हैं। और दोस्तों जो आपको कंप्यूटर पर इनकी कम से कम स्पीड आपको हिंदी में प्राप्त करनी है यानी कि 25 शब्द प्रति मिनट 25 WPS आपको ये लिखना होगा। और दोस्तों जो आपकी एक्यूरेसी है, शुद्धता होगी आपकी 85% तक आपकी चल जाएगी। और दोस्तों अगर आप 85 से कम करते हैं तो आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। और दोस्तों इसमें बहुत से निर्देश दिए गए हैं, आप उनको रीड कर सकते हैं। मैं आपको इस वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से इसको ओपन कर सकते हैं। तो दोस्तों इसको करने डेमो देखने के लिए आप नेक्स्ट पर क्लिक कीजिए। और दोस्तों ये सेम बिल्कुल हिंदी इंग्लिश का सेम डेमो है, बिल्कुल ये बिल्कुल ऐसे करना होगा। और यहाँ पर आप क्लिक करके आई एम रेडी गो टू बिगिन कर सकते हैं। तो मैं आपको इंग्लिश का करके दिखाऊंगा। अब मैं इंग्लिश का दिखा रहा हूँ आपको, क्योंकि दोस्तों हिंदी इंग्लिश सेम है तो मैं इंग्लिश का करके दिखा रहा हूँ आपको, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपको। मैं आशा करता हूँ। यहाँ पर इंग्लिश टाइपिंग डेमो पर क्लिक कीजिए आप, फिर जब आपको इंग्लिश देखना हो। और दोस्तों इसमें भी आप सेम करिए, लॉगिन रहने दीजिए, सिंग इन कीजिए। अब आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों इसमें भी आप रीड कर सकते हैं। जो आपको इसमें 15 मिनट का ही आपको इसमें डेमो दिया जाएगा। और दोस्तों जिसमें आपको वर्ड मिलेंगे, आपको 600 वर्ड मिलेंगे आपको। और दोस्तों जिसमें आपको टोटल वर्ड राइट वर्ड लिखने हैं 650 वर्ड आपको इसमें राइट लिखने ही होंगे। अगर आप नहीं लिखेंगे तो आप डिस्क्वालीफाई कर दिए जाएंगे। और दोस्तों जो आपकी इसमें स्पीड होगी 30 वर्ड प्रति मिनट, यानी कि दोस्तों जो इसमें एक्यूरेसी है वो 85 की आपको इसमें भी एक्यूरेसी लानी होगी। और दोस्तों अगर इसमें हम करते हैं तो आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। दोस्तों आप इसमें और भी इन्होंने अपने रोल दिए गए हैं, आप इनको रीड कर सकते हैं। तो अब नेक्स्ट पर आप क्लिक कीजिए। अब आप यहाँ पर क्लिक पहले इसको आई एग्री कीजिए, मैंने क्लिक किया और आई एम रेडी टू बिगिन। अब आप दोस्तों थोड़ा वेट कीजिए, आपके सामने जल्दी प्लीज़ वेट। अब आप देखिए दोस्तों आप इसको देख सकते हैं। मैं आपको ये टाइपिंग आप यहाँ पर सबसे पहले आप टाइपिंग जो टाइम लेफ्ट आपका वो चल जाएगा। और दोस्तों इसमें आपको की स्ट्रोक भी शो हो जाएंगे, एरर आप कितने वर्ड आप गलत कर रहे हैं। तो मैं आपको थोड़ी सी टाइपिंग करके दिखा रहा हूँ, आपको इसमें वर्ड रॉन्ग करके भी दिखाऊंगा। ये देखिए दोस्तों इसमें ग्रीन होता चला जाएगा आप जो वर्ड लिखेंगे, और जो आपको नहीं लेना वो पहले कलर में पहले बॉक्स में रह जाएगा। जैसे कि ये वर्ड रॉन्ग हो चुका है, देखिए रेड हो चुका है एकदम। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं। अब देखिए दोस्तों आपने जो की स्ट्रोक है 53 आई, आपकी एरर एक आया है, जो एक वर्ड मैंने गलती किया है। आपको टोटल वर्ड 605 वर्ड आपको दिए गए थे। और दोस्तों जो अब मैंने वर्ड लिखे हुए हैं वे 8 हैं। और जो दोस्तों आपके वर्ड रह चुके हैं पेंडिंग वर्ड कोस्ट 597 वर्ड आपके अभी भी रह चुके हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपनी तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों इसमें बहुत जल्द टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा।
और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर करें। जय हिंद, वंदे मातरम। तेरा चढ़ गया रंग कसूता के चंडीगढ़ जावन लागी, तेरे